तो आज की ये डाई किट भाई तुम्हारा काफी ज्यादा नुकसान होने से बचा सकते क्योंकि ये है लेजर अलार्म सिस्टम यूजिंग एलडीआर सेंसर किट। सो इस किट के अंदर काफी ज्यादा बेसिक कंपोनेंट्स का यूज किया गया है, जैसे एलडीआर सेंसर, बजर, रिले मॉड्यूल और यहाँ पे लेजर लाइट का। और गाइस अगर तुम ऐसी डाई किट्स को खरीदना चाहते हो तुम विजिट कर सकते हो हमारे ऑफिशियल वेबसाइट स्मार्टेक्स प्रो किट्स में। यूएसबी केबल को मैं डायरेक्टली प्लग इन कर दूंगा अपने पावर बैंक में, तो भाई देखो डायरेक्ट कनेक्शन होता है और अपनी किट यहाँ पे ऑन हो जाती है। तो देखो जैसे अपनी लेजर लाइट अपने एलडीआर पे पड़ रही है, तो अब मैं जैसे अपना हाथ इसके बीच में लेके आऊंगा तो ऑटोमेटिक से बजर एक्टिवेट हो जा रहा है।